कुछ लोगों को सजा हुई है उनको माफ़ी देने की डिसीजन और ये माफी देने माफी दे, माफी देने का डिसीजन गुजरात सरकार का है इतना हेवियस क्राइम करने के बाद गुजरात सरकार ने इन गुनेगारों को एफ्रोस देने की कोई आवश्यकता नहीं थी ऐसी बात लोगों में बहुत आई अच्छा थी वैसी ये बात है क्योंकि सी बी आई सी बी आई का भी अफसोस था इन गुनहगारों के खिलाफ था ये गुजरात सरकार का जैसे आने के बाद माफी देने के बाद जाने का जो निर्णय अफेक्टेड लोगों ने लिया इस बारे में सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा अच्छा डिसीजन दिया है एक दिशा दिखाई है और इस तरह से अत्याचार या हत्या और ऐसे करने वाले लोगों को राहत ये बातें सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट की नहीं गुजरात ने गुजरात गवर्नमेंट ने इसे जो डिसीजन ले लिया वो डिसीजन वहाँ लेने की आवश्यकता नहीं थी और इसीलिए वो केस महाराष्ट्र में ट्रांसफर करने की वो भूमिका सुप्रीम कोर्ट ने तो इसे ली ये अच्छी बात है खाली एक ही मुझे मेरा सुझाव है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हो महाराष्ट्र के होम मिनिस्टर हो उन्होंने ये केस की सीरियसनेस देखनी चाहिए महिलाओं के ऊपर अत्याचार जो हुए वो तो नजरअंदाज नहीं करने चाहिए और सात लोगों की हत्या हो गई ये भी नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए जो कोई इसमें इन्वॉल्व होगा इसमें कोर्ट ने जो डिशेष दिया है

गवर्नमेंट डिशियन्स होता नहीं नहीं पर यह केस सीएस ने बगीचा क्या महिला ने जो सोसले उनकी मानसिकता अपने देखी होगी इनके ऊपर जो अत्याचार हुए और इनके परिवार के सात सदस्यों की हत्या हो गई ये सब देखने के बाद इतना सीरियसनेस महाराष्ट्र गवर्नमेंट नज़रअंदाज नहीं करेगी ऐसे उसे लगता है और मेरा उनसे विनती है कि ये केस सीरियस ही ले और जिन्होंने हे स्कैन किया है इनके बारे में सुशील कोर्ट ने जो बताया है, वो सामने रखकर कुछ करना है वो करिए दूसरा एक वेगड़ा प्रश्न है कि आज दिल्ली में राष्ट्रवादी कांग्रेस कांग्रेस शिवसेना एक बैठक हो रहा है तो बैठकी में प्राथमिक बैठक है फाइनली ऐसा फाइनल पण या बैठकीमध्ये साधारणतः उद्याच्या महाराष्ट्राच्या ज्या निवडणुका येतील त्या निवडणुकीमध्ये एकत्रित काम कसं करावं यासंबंधीशी चर्चा होणार आहे